आप सच्चाई से चलोगे, सैकड़ों विरोधी खड़े हो जाएंगे, सैकड़ों गाली देने वाले खड़े हो जाएंगे। बड़ा विचित्र संसार है। चाहे जितना आप कष्ट सहकर दूसरों को सुख दो, ये निंदा ही करेगा, ये अपमान ही करेगा। अगर 100 में 80 आपको प्रणाम करेंगे तो 20 आपको गाली देंगे। इतनी तो जगह बना के चलो कि 20 की गाली सुनना है हमको। अच्छे मार्ग पे चलने पे, पूरे मार्ग में तो भगवान जाने, अच्छे मार्ग में चलने पर 20 की गाली सुननी पड़ेगी।